क्या हम इस गेम को कभी खत्म नहीं कर सकते? तो ये है सबवे सर्फर, जो कि गूगल के हिसाब से एक एंडलेस गेम है। लेकिन दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जो इम्पॉसिबल हो, क्योंकि इम्पॉसिबल खुद कहता है आई एम पॉसिबल। बात तो सही है। तो मैंने सीधा अपने प्रो वाले चश्मे पहने और ये गेम खेलना स्टार्ट कर दिया। शुरू में तो मैं बार बार मरे जा रहा था, लेकिन इस बार मैं बहुत देर तक इन मोटे अंकल से बचकर भागता गया और ये मेरे को बिल्कुल भी नहीं पकड़ पा रहे थे। और बहुत देर तक ये गेम खेलने के बाद मैं प्रो तो बन गया था, लेकिन ये तो सच में नहीं खत्म हो रहा था। और यूट्यूब पे भी सारी वीडियोस फेक है, लेकिन मेरे पास एक तरीका है इसे खत्म करने का, और वो है इसे अनइंस्टॉल करना। और अब ये गेम पूरी तरीके से खत्म हो गया। तालियां होनी चाहिए।